খবর বিশ্ব হিন্দু পরিষদ রানীগঞ্জ প্রখণ্ডের পক্ষ থেকে ছত্রপতি শিবাজী মহারাজের তিনশো ছিয়ানব্বইতম তম জন্ম জয়ন্তীতে আন্তরিক শুভেচ্ছা আজ ভি এইচপি রানীগঞ্জ প্রখণ্ডের কার্যালয়ে একত্রিত হয়ে মহান যোদ্ধা ছত্রপতি শিবাজী মহারাজকে পুষ্পাঞ্জলি অর্পণ করছি আমাদের বরিষ্ঠ জেলা আধিকারী মনীষ কুমার শর্মা তেজপ্রতাপ সিং অমরজিৎ রবিদাস প্রমোদ রবানি রানীগঞ্জ প্রখণ্ডের অধিকারী বিশ্বজিৎ গড়াই বিহু মণ্ডল প্রমুখ রীতেশ দত্ত অখণ্ড প্রতাপ সিং রাহুল সিং কর্মী এবং সমস্ত সনাতনী ভাইয়েরা তার অদম্য সাহস হিন্দবি স্বরাজ্য প্রতিষ্ঠা এবং স্বাধীনতার জন্য দেওয়া অবদানকে স্মরণ করে শ্রদ্ধা নিবেদন করছেন শিবাজী মহারাজ অন্যায়ের বিরুদ্ধে দৃঢ়ভাবে লড়াই করেছেন এবং হিন্দু স্বাভিমানের উজ্জ্বল দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছেন জয় ভবানী জয় শিবাজী প্রত্যেক হিন্দু যেন তার আদর্শ অনুসরণ করে ভারতকে আরও শক্তিশালী করে তুলুন বিশ্ব হিন্দু পরিষদ রানীগঞ্জ প্রখণ্ড সন অব বেঙ্গল বাংলার খবর अमरजीत रविदास ने जैसा बताया कि आज शिवाजी जयंती का आज हम लोग सभी सनातनी तो पालन कर रहे हैं जैसा कि आप लोग सब जानते हैं सोलह सौ में आज के वर्तमान के पूना में इनका जन्म आज ही उन्नीस तारीख उन्नीस फरवरी के दिन वहाँ पे जन्म हुआ था इनकी माता जीताबाई काफ़ी हिंदी साम्राज्य हिंदी उत्थान और हिंदू साम्राज्य को लेकर इनका बचपन से ही भावना था जैसे आज हम लोग सब सुनते हैं कि हिंदुत्व हिंदुत्व लेकिन ये बात आप को जान के काफी गर्व पचहत्तर ईस्वी है दादाजी नोरुष को पत्र के माध्यम से ही हिंदू साम्राज्य यानी हिंदुत्व तो का द्वारा स्थापित कैद कर लिया गया उस समय हमारे जो साम्राजिक जो हमारे शिवाजी के साहिब जाते जो समय काफी छोटी आयु के ही थे इनके साथ में उन्हें कैद कर लिया गया काफी चतुराई से ही ये वहाँ के किले से निकल करके आगरा के किले से वे वर्तमान में लौट करके पूना वापस लौट गया है ये जिस समय मराठा उत्थान के लिए कार्य कर रहे थे उस समय दक्षिण में बीजापुर और गोलकुंडा जैसे मुस्लिम आक्रांता वहां पर काम कर रहे थे और उत्तर भारत पूरा मुगलिया ध्वज के नीचे काम हो रहा था जिसमें औरंगजेब के द्वारा पूरा हिंदुत्व का नाश हो रहा था त्रासदी हो रही थी इनके पिताजी जो एक मुगल सल्तनत के अंतर्गत एक जागीरदार के हिसाब से एक हैसियत से कार्यरत थे लेकिन इन्हें शुरू से ही अपनी माँ और अपने गुरु के द्वारा जो ज्ञान मिला उसी के हिसाब से ये शुरू से ही ये चाहते थे कि हिंदुत्व का भावना को लेके पूरे विश्व में पूरे भारत में भगवान परचम ही लहराया जाए आप लोग तो सब जानते हैं इनके जो एक से एक सिपे जो हुए हैं गोंडाना की लड़ाई जो काफी बहुत ही विश्व प्रसिद्ध लड़ाई है जो सिमागढ़ का किला और तीस तीस किले ये जो हार गए थे जो जो एक संधि के तहत छोड़ना पड़ा था इनके शासन काल में इन्होंने फिर वो अपने सारे किलों को वापस ले करके ना तो उस समय के काल में हिंदुत्व का प्रचम को आगे बढ़ाया बल्कि आज उनके द्वारा किए गए कृत्य की वजह से आज हम लोग सनातनी ये जो सभ्यता है इसका पालन कर पा रहे हैं ये पुरोधा ये हम लोग के आज जागृत हमारे आज देवता हैं भगवान हैं हमारे इष्ट हैं इनके दर्शन मात्र से और इनको याद करके ये आज हम लोग के सनातनी एकता सनातनी उत्थान आज तक जीवित है और ये हम लोग के लिए गर्व का विषय है और इस कार्यक्रम को आज विश्व हिंदू परिषद रानीगंज प्रखंड के इस कार्यालय में आसनसोल जिला के तत्वाधान में पालन किया गया इसके लिए मैं सभी कार्यकर्ताओं को हृदय से बधाई देता हूँ इसी प्रकार के हमारे जो सनातनी योद्धा सनातनी वीर हैं इनको हम लोग याद करें और ये कार्यक्रम आगे ऐसा ही अनुभव चलता रहे जय श्री राम नमस्कार आप सौरभ बेंगल बांगलार खबर सौरभ बेंगल प्रत्येक खबर सवार आगे अपन का সনাম বেঙ্গলের প্রত্যেকটা খবর ফেসবুক ইনস্টাগ্রাম এবং ইউটিউবের মাধ্যমেই শেয়ার করা হয় আমাদের ফেসবুক পেজ ইউটিউব এবং ইনস্টাগ্রাম আপনারা দেখুন ফলো করুন এবং শেয়ার করে দিন প্রত্যেক সংবাদ প্রেমীদের কাছে আমাদের ফেসবুক পেজে যান সেখানে গেলে দেখতে পাবেন রাজনীতি খেলার খবর এবং বিনোদন জগতের সমস্ত আপডেট সহ লোকাল খবরের খুঁটিনাটি নাটি উপলব্ধ তাই সঙ্গে থাকুন দেখতে থাকুন সরব বেঙ্গল বাংলার খবর